दोस्तों, क्या आपके भी इंस्टाग्राम में हिंदी सॉन्ग शो नहीं कर रहे हैं, या आपके किसी फ्रेंड के प्रॉब्लम है, या फिर आप किसी रील्स के साउंड को सिलेक्ट करना चाहते हो रील बनाने के लिए, लेकिन आपको कुछ ऐसा शो कर रहा है? तो आपके इंस्टाग्राम में प्रॉब्लम नहीं है, आपकी प्रोफाइल में प्रॉब्लम है। आपका अकाउंट बिजनेस हो रखा है, आप उसको क्रिएटर में सेट कर लीजिए, या प्राइवेट या पब्लिक किसी भी और में कर लीजिए। तो आपको ये चीज़ शो नहीं होगी, और इंस्टाग्राम की सॉन्ग्स लाइब्रेरी में आपको हिंदी सॉन्ग शो होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो प्लीज़ ट्राई करिए जल्दी जल्दी, और जिसको जिसको ये प्रॉब्लम है अपने दोस्तों को जल्दी जल्दी शेयर करिए, और ऐसी अमेजिंग ट्रिक्स के लिए जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करिए और मेरे वीडियो को लाइक करिए।